बुद्धिमान आदमी चालबाज नहीं होता, ये जानकर भी तुम हैरान होगे, क्योंकि तुमने सोच रखा है कि समझदार वही है जो दूसरों को मात दे सके। लेकिन सच तो यह है, जितनी प्रतिभा होती है उतना आदमी साफ सुथरा होता है। प्रतिभा को चालबाजी की ज़रूरत नहीं पड़ती। चालबाजी की ज़रूरत होती है प्रतिभाहीन को, क्योंकि वह चालाकी से अपनी कमी को छिपाता है। जिसके पास असली सिक्के हैं वह नकली सिक्के क्यों ढोए, और जो असली सिक्के ढो रहा